दोस्तों हम आज अनबॉक्सिंग करने वाले हैं कि एमआई के TDS वाटर टेस्टर, टाइप सी केबल और अल्ट्रासोनिक 27 वाट का चार्जर। सबसे पहले हम देख लेते हैं एमआई का वाटर टेस्टर। चलिए इसे अनबॉक्स करते हैं। दोस्तों बहुत ही ये हल्का है वज़न में, दिखने में प्रीमियम बिल्ड क्वालिटी लग रहा है एंड हैंड फील भी बहुत बढ़िया है। दोस्तों चलिए देख लेते हैं इसके बैटरी सेक्शन में। बैटरी से इनबुल्ट इसमें बैटरी दिया ही नहीं गया है। ये Xiaomi वालों ने कंजूसी कर ली है थोड़ी सी। चलिए अब देखते हैं केबल। दोस्तों ये केबल की बिल्ड क्वालिटी सच में बहुत बढ़िया है, बहुत ही मजबूत और स्ट्रांग लग रही है। इसकी लेंथ भी काफ़ी बढ़िया है। सही में दोस्तों इसे पकड़ोगे तो आपको लगेगा कि आपने किसी मजबूत रस्सी को पकड़ा है। इसकी बिल्ड क्वालिटी सही में अच्छी है। इस केबल के प्राइस 300 रुपीज़ है। चलिए केबल को रख देते हैं अब साइड पे और अपना आखिरी अनबॉक्सिंग आज का करते हैं। एमआई के 27 वाट के सुपरसोनिक चार्जर को देखता हूँ। सुपरसोनिक सॉरी दोस्तों, सोनिक चार्जर को देखते हैं। एमआई का 27 वाट का सोनिक चार्जर मुझे पड़ा है 449 रुपीज़। दोस्तों प्राइस के हिसाब से ये बिल्कुल वर्थ है। इसकी साइज़ तो काफ़ी बड़ी है, पर इससे मोबाइल भी फास्ट चार्ज हो जाता है। उस पर डिटेल्स वीडियो में जल्दी बना के लाऊंगा दोस्तों। दोस्तों ये सारे प्रोडक्ट मैंने एमआई स्टोर से मंगाया था। केबल के प्राइस मुझे पड़ी 299 रुपीज़। चार्जर की प्राइस है 449 रुपीज़ और वाटर टेस्टर 300 रुपीज़। और तीनों ही दोस्तों प्राइस के हिसाब से वर्थ है। मैं इसे चेक किया हूँ, पर इस अनबॉक्सिंग के बाद इस प्रोडक्ट का डिटेल्स में जल्दी लाऊंगा। सारे रिव्यू लेके आऊँगा मैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग वीडियोज़।